আলহামদুলিল্লাহ আলহামদুলিল্লাহি নাহমাদুহু ওয়া নাস্তাঈনুহু ওয়া নাস্তাগফিরুহু ওয়া নু'মিনু বিহি ওয়া নাতাওয়াক্কালু আলাইহি ওয়া নাউযু বিল্লাহি মিন শুরুরি আনফুসিনা ওয়া মিন সাইয়্যাতি আমালিনা মান ইয়াহদিহিল্লাহু ফালা মুদিল্লা লাহু ওয়া মান ইউদলিলহু ফালা হাদিয়া লাহু ওয়া নাশহাদু আল্লা ইলাহা ইল্লাল্লাহু ওয়াহদাহু লা শারীকা লাহু ওয়া নাশহাদু আন্না মুহাম্মাদান ইবনু আব্দুল্লাহ আল আরাবি আল হাশমি আল্লাযী আব্দুল্লাহি ওয়া রাসূলু আরসালাহু কাফাতাল লিন-নাসি বিল হাক্কি বাশীরাম ওয়া নাযীরা ওয়া দাঈয়ান ইলাল্লাহি বিইযনিহি ওয়া সিরাজাম মুনীরা। গওয়াহী হোনি চাহিয়ে হামারি কে হামারা অর সংসার কা মালিক এক আকেলা অলমাইটি ইন্তেহাই আলা শান ওয়ালা অর হাই ডিগনিটি ওয়ালা জিসকি বাউন্ডারিজ অর কোয়ালিটিজ কি কোই লিমিট নেই, ওই তমাম ইখতিয়ারাত অর পাওয়ারস কা মালিক, ও জিসকো চাহে ওয়াক্তি বাদশাহত আতা করে অর জিসে চাহে বাদশাহত সে হটা দে, উসে কিসি কে মশওয়ারে কি জরুরত নেই, কোই উসে রোকনে ওয়ালা নেই, কিসি কি মজাল নেই কে উসকে সামনে মুখ খোল সকে। হরেক কো ফরমা বরদার বনকে রহনা হ্যায়, কিসি কা উঁচা সর উসে পসন্দ নেই, কিসি কি আকড় অর বড়াই উসে পসন্দ নেই, যকিনন হর চিজ পর ইখতিয়ার চলতা হ্যায় উসকা, হর কোই উসকে সামনে ঝুকা ঝুকা, ওয়া খালাকা কুল্ল শাইইন ফাকদ্দারাহু তাকদীরা, উসি নে হরেক কো পেদা করকে উসমে উসকি ডিউটিজ ইমবাইব কর দি। কোই ভি ক্রিয়েশন পর ইনসান গৌর করে তো উসে সমঝ আয়ে কি আল্লাহ নে ইসে ইউহি বেকার নেহি পেদা কর দিয়া। ওমা খালাকনা সামা ওয়াল আরদ ওয়া মা বাইনাহুমা লাইবিন, হমনে আসমান ও জমিন ওর উনকে দরমিয়ান কি চিজো কো ইউহি খেল তমাশে কে লিয়ে অর ফজুল নেহি পেদা কিয়া হ্যায়। জিতনা জিতনা ইনসান আপনে রব কি পেদা করদা মখলুক পর গৌর ও রিসার্চ করেগা উসকে দিল কি ইয়ে আওয়াজ হোগি কি রব্বানা মা খালাকতা হাজা বাতিলা, নেচার নে কোই ভি চিজ ফজুল বেফায়দা ওর বেমকসদ নেহি পেদা কি হ্যায়, তো ফির ইনসান ইয়ে কেসে সোচতা হ্যায়, আফাহাসিবতুম আন্নামা খালাকনাকুম আবাসাম ওয়া আন্নাকুম ইলাইনা লা তুরজাউন, ফতাআলাল্লাহুল মালিকুল হক লা ইলাহা ইল্লাহু রব্বুল আরশিল করিম। ক্যা তুম ইয়ে সমঝতে হো কি হমনে তুমে ইউহি বেকার বেফায়দা পেদা কর দিয়া হ্যায় অর তুম হামারি তরফ লোটায়ে নেহি যাওগে। অলমাইটি বহুত হি আলা হাই ডিগনিটি ওয়ালা সোভেরেন হ্যায়, ও ফজুল অর বেকার কোই কাম নেহি করতা, অর ইনসানো কে মালিক নে ইনসানো কে পেদাইশ কা মকসদ বতায়া আপনি আখরি কিতাব মে, ওমা খালাকতুল জিন্না ওয়াল ইনসা ইল্লা লিয়াবুদুন, মানে ইনসান ও জিনকো ইসলিয়ে পেদা কিয়া হ্যায় কি ও উনহে মিলি হুই আজাদি কা ইস্তেমাল করতে হুয়ে আপনি ইচ্ছা সে খুদ কো মেরি গুলামি মে দে দে, অর এক গুলাম কি তরহ আপনে মালিক কো জবাব দেনে কে এহসাস কে তহত আপনি জিন্দগি গুজারে। দ্য টু মোস্ট ইম্পর্টেন্ট ডেজ ইন আওয়ার লাইফ আর দ্য ডে উই আর বর্ন অ্যান্ড দ্য ডে উই ফাইন্ড আউট ওয়াই, হামারি জিন্দগি কে দো বহুত হি অহম দিন ও হ্যায়, এক ও জিস দিন হম পেদা হুয়ে অর দূসরা ও দিন জিস দিন হমে ইয়ে পতা চলে কি হম কিউ পেদা হুয়ে। ইনসানো কো ইসি বাত কো রিয়লাইজ করানে কি খাতির আল্লাহ তালা নে হর দৌর মে আপনে রসুলো কো হক সে ভরপুর কলাম দেকর অপয়েন্ট কিয়া, জো ইনসানো কো ট্রুথফুল ওয়ে অফ লাইফ কা ফর্মুলা দেতা রহা, লেকিন বাদ কে লোগো নে উস হক মে বাতিল কি মিলাওট করকে উসে খালিস না রহনে দিয়া, হালাঁকি উনে ইস বাত কি তাকিদ কি গই থি কি ওয়ালা তালবিসুল হক বিল বাতিল ওয়া তাকতুমুল হক ওয়া আনতুম তাআলামুন, তুম হক মে বাতিল কি সচ মে ঝুঠ কি মিলাওট কবি না করো, না হি হক পর বাতিল কা লিবাস চড়ানে কি কোশিশ করো অর জান বুঝ কর হক কো না ছুপাও। ইসলিয়ে কে মাশরে মে খারাপি কে দো কারণ হ্যায়, ইয়া তো আল্লাহ কে কওয়ানিন কো ছোড়া যায় ইয়া ফির ছেড়া যায়, লেকিন হর দৌর মে ইয়ে হুয়া কি রব কে হক সে ভরপুর কলাম কো ইয়া তো ছুপা লিয়া গয়া ইয়া উসে বদল লিয়া গয়া, তো আল্লাহ তাআলা নবিয়ো আর রাসূলো কো ওয়াক্ত ওয়াক্ত পর অপয়েন্ট করতা রহা অর উন পর আপনা হক সে ভরপুর পরম সত্য কলাম নাজিল করকে উসি মজমুন কো বয়ান কিয়া জাতা রহা জিসকো ও ভুলা বেঠে থে, অর লাস্ট মে আপনে আখরি নবী হযরত মুহাম্মদ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম কো রাসূল বানাকর অপয়েন্ট করকে উনকে বারে মে ফরমায়া, ইন্না আরসালনাকা বিল হক্কি বাশীরাম ওয়া নাযীরা ওয়া লা তুসআলু আন আসহাবিল জাহিম, হে নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম বেশক হমনে আপকো হক সে ভরপুর কলাম কে সাথ খুশখবরি ও ওয়ার্নিং দেনে কে লিয়ে অপয়েন্ট কিয়া হ্যায় অর জাহান্নাম মে জানে ওয়ালো কে বারে মে আপসে সওয়াল নেহি কিয়া জায়েগা। প্রফেট মুহাম্মদ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম নে
अपने रब के हुक्म पर इस तरह अमल किया कि आपने दावत के काम को अपनी ज़िंदगी का मकसद बना लिया। आपने अल्लाह के कलाम के ज़रिए इंसानों को आसमान और ज़मीन पर गौर और फिक्र की दावत दी। आपने रब के कलाम के ज़रिए इंसानों के मन को झिंझोड़ा। आपने रब के कलाम के ज़रिए इंसानों को अक्ल, तर्क और लॉजिक को इस्तेमाल करने को कहा, इसलिए कि कुरान शरीफ की एक एक आयत अक्ल और लॉजिक पर खरी उतरेगी, क्योंकि ज़ालिका बिअन्नल्लाह हुवल हक वअन्नमा यदउन मिन दूनिही हुवल बातिल। यकीनन ये अल्लाह ही है जो अल्टीमेट ट्रुथ और परम सत्य है, और अल्लाह के अलावा जिन जिन से इंसान दुआएं करते हैं, जिन जिन को पुकारते हैं, वो सब के सब बातिल और वेन हैं। यकीनन हक और ट्रुथ कोई जहनी, नजरी, तसव्वुराती या अकीदे की चीज़ नहीं है, बल्कि ये उस हकीकत का नाम है जो ज़माने के बढ़ते हुए तकाज़ों का साथ देता चला जाए और अपनी सदाकतों और सच्चाई के लिए बाहरी दलाइल का मोहताज ना हो, जो हर ज़माने में परफेक्ट हो। बेशक ट्रुथ एग्जिस्ट इन पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर एंड बियॉन्ड द टाइम, जो कभी किसी काल और ईरा में बदलता ना हो, जिस पर ज़माने का असर ना हो, जिस पर माहौल असरअंदाज ना हो सके, उसे हम सच और ट्रुथ कहते हैं। इस कायनात में जो कुछ भी हो रहा है उसको करने वाली ज़ात अल्लाह ही की है। ऐसा बिल्कुल नहीं कि अल्लाह ने कायनात बनाया और फिर अर्श पर बैठकर तमाशा देख रहा है। नहीं, क्रिएटिविटी इज़ हैपनिंग इन एवरी मोमेंट। वस्समा बनैना हा बियाइदिन व इन्ना लमूसिऊन। संसार रोज़ रोज़ नया बनता जा रहा है। हमारे जिस्मों में रोज़ नए नए टिश्यूज़ बन रहे हैं, बाल बढ़ रहे हैं, नाखून बढ़ रहे हैं, नई स्किन बन रही है, रोज़ नया खून बन रहा है। कुल्ल यौमिन हुवा फी शान। क्रिएशन रोज़ हो रही है, लेकिन हमारा ध्यान ही नहीं है। और इन सब का ख्याल रखने के लिए उसे किसी की ज़रूरत नहीं। वलम यकुल्लहु वलीयुम मिनज़्ज़ुल। उस पर कभी ऐसा वक्त नहीं आता कि उसे किसी काम बनाने वाले की और किसी की मदद की ज़रूरत पड़े। वला यखाफ उकबाहा। उसे किसी का भय भी नहीं, वो किसी से डरता भी नहीं, क्योंकि उसके अलावा दूसरा कोई है ही नहीं, उसका कॉम्पिटिटर कोई नहीं। दो ताकतें हों तो एक बड़ी हो और एक छोटी, दो ताकतें हों तो लफसदता उनकी आपस में लड़ाई हो, दो ताकतें हों तो इज़ल लबतगौजिल अर्श सबीला, एक दूसरे से पावर और चार्ज हासिल करने की होड़ हो। हम अच्छी तरह समझ ले, अल्लाह और शैतान दो ताकतें बिल्कुल नहीं हैं, सिर्फ एक अल्लाह ही है। अगर कुछ शैतान है तो वो हमारा अपना मन है, हमारे इविल टेम्पटेशंस है, जो रब की नाफरमानी की तरह काउंटर टू रीज़न और बेअकली बातों पर विश्वास रखने की तरगीब देती हैं। यकीनन वो मालिक हरेक के लिए अलवदूद, वेरी काइंड, मोस्ट मर्सीफुल। कोई उसके मुकाबले का है ही नहीं जिससे उसे दुश्मनी हो, लेकिन जो कोई उसके अहकाम को पीठ दिखाए तो वो ज़बरदस्त कहार भी है। वो अपने आप में मुकम्मल और अरूप है, उसका कोई रूप नहीं। वो बियॉन्ड द परसेप्शन और निराकार है। लम यलिद वलम यूलद। वो कभी किसी मदर के रहम और वूम में से पैदा नहीं हुआ। दुनिया में जिन जिन को गॉड समझकर पूजा जा रहा है, वो किसी न किसी से पैदा हुए। उनके माता पिता हैं, उनकी अपनी संतान हैं, उनके अपने शरीर और बॉडी हैं, लेकिन गॉड की कोई बॉडी और इमेज नहीं। गॉड की जो भी तस्वीर और इमेज बनाई जाएगी वो कल्पना ही होगी। फ़ोटो और इमेज तो रूप वाले की होगी, और वो परमात्मा अरूप है। ला तुद्रिकुहुल अबसार। जब उसे किसी ने देखा ही नहीं तो उसकी तस्वीर और इमेज कोई कैसे बना सकता है। इस दुनिया में गॉड का मोस्ट ऑथेंटिक इंट्रोडक्शन अगर कहीं मिल सकता है तो वो उसकी आसमानी किताब में ही मिल सकता है। संसार में जब जब अल्लाह ताला ने अपने नबियों और रसूलों को अपॉइंट किया तो उनके लिए सबसे बड़ा चैलेंज ये रहा कि उन्हें ये ऐलान करना पड़ता था कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ, आई एम द मैसेंजर ऑफ गॉड। प्रूफ कुछ नहीं, सिर्फ वो कलाम ही प्रूफ होता जो वो पेश कर रहे होते। लेकिन शुरू दौर से ही नबियों रसूलों से चमत्कार, करामत और मिरेकल की फरमाइश की गई। मोजज़ा और मिरेकल दिखाना किसी नबी और रसूल का काम नहीं, बल्कि ये अल्लाह ही है जो जिसको चाहता है मोजज़े अता करता है, और वो उस वक्त के लोगों के लिए लोकल हुआ करते हैं। बाद वालों को उस पर ईमान रखना होता है। मिसाल के तौर पर अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को 9 मोजज़े और मिरेकल अता किए, लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम ने फिरौन को सबसे पहले उसके रब का फरमान सुनाया, उससे अकली दलाइल और लॉजिक पर बात की। लेकिन जब फिरौन ने फरमाइश की कालफ़ात बिही इन कुन्त मिनस्सादिकीन,
मूसा अगर तेरे पास अपनी सच्चाई का कोई और सबूत और मोजेज़ा है तो उसे पेश कर। नौ नौ मिरेकल्स देखने के बाद भी फिरौन का रवैया क्या रहा ये सबको मालूम है। याद रहे मोजेज़े और मिरेकल्स कौम की फरमाइश पर दिखाए जाते हैं, मोजेज़ों पर नबियों और रसूलों का इख्तियार नहीं होता बल्कि बिइज़्निल्लाह ये सारे काम होते हैं। मोजेज़े के ज़रिए कौमों पर हुज्जत तमाम कर दी जाती हैं और हमें भी ये भी मालूम होना चाहिए कि मोजेज़े देखने के बाद अक्सर कौमें माना नहीं करती और अल्लाह के अज़ाब की मुस्तहिक होती हैं। इसी तरह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को भी अल्लाह ताला ने इंजील द गॉस्पेल के साथ साथ कई मोजेज़ात और मिरेकल्स अता किए, लेकिन मोजेज़ा देखने के बावजूद उनकी कौम के 12 अफराद को छोड़कर सब ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को रिजेक्ट कर दिया और उन्हें क्रॉस पर लटकाने तक की हिम्मत कर ली, जिससे अल्लाह ने उन्हें बचा लिया। और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के उन्हीं 12 हवारी और डिसाइपल्स ने इंजील का पैगाम दुनिया के इंसानों के सामने अपने अखलाक और किरदार और इंसानियत की खिदमत के साथ में पेश किया तो दुनिया की आधी से ज़्यादा आबादी ने ईमान को कबूल किया। हालांकि हवारी और डिसाइपल्स के पास कोई मोजज़ा और मिरेकल नहीं था। और सबसे आखिर में अल्लाह ताला ने सारे इंसानों के लिए अपने लास्ट रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपॉइंट किया। और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रब का कलाम लोगों को सुनाया तो मक्का वालों ने भी आपसे मोजज़ों की फरमाइश की, फलयातिना भी आयतिन कमा उरसिलल अव्वलून, आप भी कोई मोजज़ा दिखाओ जैसा पहले वाले रसूलों को दिया गया था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, कुल सुबहान रब्बी हल कुंतु इल्ला बशर रसूला, मेरे रब की सुबहान है मैं क्या हूँ सिवाय एक इंसान जिसे रसूल बनाकर अपॉइंट किया गया। इतनी क्लियर आयत होने के बावजूद आज मुस्लिम वर्ल्ड में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोजज़ों की एक लंबी लिस्ट है। अगर नहीं है तो कुरान शरीफ नहीं है जिसमें खुद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनका रब फरमा रहा है, व इन कान कबुरा अलैका इराज़हुम फ इन इस्तताता अन तब्तगिया नफकन फिल अर्ध औ सुल्लमन फिस्समाए फतातियहुम बिआया। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आपको इनका इराज़ करना इतना ही भारी पड़ रहा है तो अगर आपसे हो सके तो ज़मीन में सुरंग ढूंढ लो और आसमान में सीढ़ी लगा लो और इन्हें मोजज़ा लाकर दिखा दो। और फिर अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये भी कहा, मा आमनत कबलहुम मिन करियतिन अहलकनाहा अफहुम यूमिनून, इनसे पहले जिन आबादियों को हमने हलाक किया वो मोजज़े और मिरेकल देखकर भी ईमान ना लाईं तो क्या ये लोग मान लेंगे। दरअसल ज्यूस क्रिश्चियंस एंड मुस्लिम्स तीनों को कहा गया था कि दावत अक्ल लॉजिक और कॉमन सेंस पर ही होनी चाहिए, लेकिन तीनों ही मिल्लत इब्राहिम को छोड़कर डॉगमास अंधविश्वास आस्था और अकीदे के चक्कर में पड़ गए। एक बात और हमारे जहन में क्लियर रहे कि हर नबी और रसूल को उनकी कौम की तरफ अपॉइंट किया जाता रहा और उनमें से कुछ को मोजज़ात भी अता किए गए, लेकिन कुल्लो नफ्सिन ज़ायकतुल मौत के तहत तमाम नबी और रसूल इस दुनिया से जा चुके और उनके साथ उन्हें दिए गए मोजज़े भी ख़त्म हो गए। आज हमारे पास न हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की लाठी है, न हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी और न हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का कोई मोजज़ा। हमें यह भी मालूम होना चाहिए कि लफ्ज़ मोजज़ा पूरे कुरान शरीफ में कहीं भी नहीं आया है बल्कि हर जगह आयत शब्द इस्तेमाल हुआ है, लेकिन अपने आखिरी नबी को रहती दुनिया के इंसानों के लिए अपॉइंट किया गया, लिहाजा ज़रूरी था कि उन्हें ऐसा मोजज़ा दिया जाए जो उनके दुनिया से जाने के बाद भी बाकी रहे, क्योंकि ये दुनिया साइंस और टेक्नोलॉजी के दौर में जाने वाली है, दुनिया में इल्म आम होने वाला है, दुनिया में हर चीज़ पर रिसर्च होने वाला है। इसलिए अपने आखिरी नबी को वो मोजज़ा अता किया जो 6000 प्लस आयतों की शक्ल में हम सब के घरों और हाथों में आज भी मौजूद है। और इस मोजज़े के बारे में फरमाया, वलकद जिनाहुम बिकिताबिन फसलनाहु अला इल्म, हम इंसानों के पास ऐसी मिरेकुलस बुक लाए हैं जो इल्म और नॉलेज की हर मियार और क्राइटेरिया पर खरी उतरेगी। लेकिन आज हमने कुरान शरीफ को छोड़ा तो हम में भी अंधविश्वास ने अपनी जगह बना ली, आज हमें कुरान शरीफ की बातें पता ही नहीं। ऐसे ही एक मौके पर किसी ने एक इंसान से पूछा कि आप कुरान शरीफ की जो बातें करते हैं वो बिल्कुल समझ में आती हैं, लेकिन हज़रत आपकी करामत क्या है? उस शख्स ने कहा, इससे बड़ी करामत क्या हो सकती है कि इतने गुनाहों के बावजूद ज़मीन पर चल रहा हूँ और ज़मीन मुझको अपने अंदर धंसा नहीं रही।
इंसान के आसपास दिन रात मोजज़ा और मिरेकल्स और करामत हो रहे हैं। ये तेज़ी से घूमती हुई ज़मीन पर हमारा इत्मीनान से रहना मोजज़ा, इसमें पहाड़ों और दरियाओं का होना मोजज़ा, आसमान से बारिश का बरसना मोजज़ा, बेजान और लाइफलेस चीज से लहलाती हुई फसल का निकलना मोजज़ा, एक ही दरख्त के फलों का अलग अलग टेस्ट मोजज़ा, हमारे हाथों और पैरों के मोमेंट्स मोजज़ा, हमारी आँखों के विजन्स मोजज़ा, हमारे कानों की समात मोजज़ा, हमारे जिस्मों की बनावट मोजज़ा, हमारी सूरतों का मुख्तलिफ होना मोजज़ा, हमारी ज़बानों का अलग अलग होना मोजज़ा, हमारी आती जाती सांस मोजज़ा। इतने मोजज़ात के बाद भी हमारे हाल ये हैं, वकाई मिन आयतिन फिस समावाति वल अर्द यमुर्रूना अलैहा वहुम अन्हा मोरिज़ून, इंसानों के नज़रों के सामने उनके आस पास आसमान और ज़मीन में मोजज़ात और मिरेकल्स दिन रात हो रहे हैं, लेकिन इंसान उन पर बगैर ध्यान दिए गुजर जाते हैं। चीज़ों का अनदेखापन ही वो वजह है जो इंसान को इस हद तक ले जाता है जिसके बारे में हमारे रब ने फरमाया, वमा युमिनु अक्सरहुम बिल्लाहि इल्ला वहुम मुशरिकून, इंसानों की मेजॉरिटी का हाल यह है कि वो एक गॉड पर ईमान रखने के दावे तो करती है पर साथ ही साथ शिर्क भी करती है। यही वजह है कि हर एक के पास निजात, मोक्ष और सेल्वेशन का एक कार्ड है जिसे दिखाकर वो जन्नत में जाने के सपने देख रहा है। ज्यूस खुद को चोजन वन समझते हैं तो क्रिश्चियंस की सोच यह है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम हमारे पापों को माफ़ कराएंगे, और हम मुसलमानों में हैं कि प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाफ़ाए महशर हैं, वो मैदान हश्र में हमारी सिफारिश और शिफात करेंगे। जबकि अल्लाह ताला अपनी आखिरी किताब में फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अनफिकू मिम्मा रज़क़नाकुम मिन क़ब्ल अन यातिया यौमुन ला बैउन फीहि वला खुल्ला वला शफ़ाअह والکافرون هم الظالمون, अपने आप को मोमिन कहने वालों, जो कुछ हमने तुम्हें दे रखा है उसमें से दूसरों को कंट्रीब्यूट कर लो उस दिन के आने से पहले जिस दिन किसी किस्म की कोई सौदेबाजी नहीं होगी, ना किसी की दोस्ती फ़ायदा देगी, ना ही किसी की शिफात और रिकमेंडेशन किसी का कुछ काम बना सकेगी। और ख़ुद को मोमिन कहने वाले क़यामत के इस दिन की रियलिटी को नहीं मानकर अपने आप का नुकसान कर रहे हैं। अब कैसे हम इस वार्निंग से बेध्यान रह सकते हैं, वला युनब्बिओ का मिसलो खबीर, क्योंकि ये वार्निंग हमें कोई और नहीं दे रहा बल्कि ये वार्निंग मालिक यौमिद्दीन की है, जो कभी गलत बयानी नहीं करता, जिसका वादा कभी झूठा साबित नहीं होता। अब कोई किसी का भी नाम लेकर उसके बारे में कुछ भी कहे तो ये हमें डिसाइड करना है कि हमें अल्लाह की बात पर ईमान रखना है या किसी और की। बारकल्लाहु लना वलकुम फिल कुरआनिल अज़ीम वनफ़ाना वइयाकुम बिल आयाति वज़्ज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला जव्वादुन करीमुम मलिकुम बर्रुर्रऊफुर रहीम अकूलु कौली हाज़ा वअस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुमिनीन फ़स्तग़फिरूहु इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वहदहु वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्या बादा अम्मा बाद फ़क़ाल अल्लाहु ताला फिल कुरआनिल अज़ीम फ़औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबियिल उम्मियिल लज़ी जाअ बिल हुदा वल फुरक़ान व सल्ली अला जमीइल अंबियाइ वल मुरसलीन وعلى الملائكة المقربين وعلى أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم إنك أنت السميع المستجيب الدعوة ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه
وارن الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم ارنا الاشياء كما هي رب اوزعني ان اشكر نعمتك التي انعمت علي وعلى والدي وان اعمل صالحا ترضاه وادخلني برحمتك في عبادك الصالحين اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين عباد الله اتقوا الله رحمني ورحمكم الله ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله العلي العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون